क्या होता है, कई बार हम कॉम्बो वगैरह चेंज करवाते हैं डिस्प्ले वगैरह, तो उसमें कॉलिंग का इशू आता है। कॉलिंग करते टाइम डिस्प्ले बंद हो जाता है, तो वो इस पोर्शन से आता है। देखिए मैं आपको झूम करके बता रहा हूँ। यहाँ पे होता है इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर, और कई बार टेक्नीशियन क्या करता है, इस पोर्शन पे ग्लू ज़्यादा लगा देता है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आता है। डिस्प्ले बंद हो जाता है कॉलिंग के टाइम पे, लाइट बंद हो जाता है। वेट करना पड़ता है कि सामने वाला कॉल एंड करेगा तब डिस्प्ले आपका ऑन होगा। क्या